आई एम ऑन माई वे टू इस्लामाबाद। एक पोस्ट आई थी, पपी है जिसे कोई अडॉप्ट नहीं कर रहा। एक ख़ानदानी शौक़ है मेरी एक एक्सटेंडेड शौक़ है। और हम लोग बहुत से परिंदे कुत्ते भी मैं अडॉप्ट करने के लिए जा रही हूँ। बहुत अरसे से मैंने नहीं रखा, तो ये करके हम आपके साथ इसका प्रॉपर ख्याल रख सकें। आप क्या वजह है कि बस कुत्ते को देखा नहीं तो उधर पत्थर उठाया नहीं, और फिर हम आपके साथ वीडियो शेयर करते हैं इसको, छोटू को, लिटिल बेबी को। अच्छा अच्छा, हेलो बेबी, कौन सी मट्टी खा रही है? चीजें गंडा का बच्चा कैसे है आप? ये बहुत क्यूट है और बहुत समझदार है। समझदार मुझे। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। अच्छा, वो इसकी बास्केट है ना इसमें? हाँ, वो तो ऑफ कोर्स ये इसके अंदर ही इसको रख ले। मैंने नीचे कुशन रखा। ट्रेनिंग और वो सब कुछ का क्या है? इसको जो है ना, ये बाहर जा, इसकी दवाई हम क्या करेंगे? हाँ, इसकी मेडिसिन और वो पॉट ले आए। बैठे छोटा इसमें? बेबी मेरा जा रहा है, मेरा पाला सा बेबी। आप मिलते हैं, आप बैठ जाए प्लीज। कैन यू प्लीज सिट डाउन, नॉटी लिटिल बॉय। चलिए बैठे। अरे बैठ जाए आप। सख्त शैतान किस्म का बेबी है ये। You see how beautiful he is. हमारे तो पाकिस्तान की शायद हालात ही चेंज हो जाए अगर हम जानवरों से अपना करते हैं। क्या ये बदवा नहीं देते होंगे? परिंदे कैद किए हुए हैं, रीछ उठा के लाए हुए हैं, ये सारी चीजें अगर खत्म हो जाए ना तो आई थिंक दुआएं भी मिलेंगी।